हजारों रुपए बचा सकते हो कच्ची पेंसिल की मदद से। तो इसके लिए किस तरह की कच्ची पेंसिल ले लेनी है, फिर चाकू की मदद से इसे आगे से थोड़ा सा काट लेना है। काटने के बाद इसे लाइटर की मदद से आगे से जला लेना है और इसे तब तक जलाना जब तक ये काला ना हो जाए। अब इसके बाद चाकू या किसी भी चीज की मदद से छील कर इसके अंदर वाले कार्बन को बाहर निकाल लेना है। अब इसके बाद एक इस तरह की पुरानी डाटा केबल लेकर इसकी वायर को छील लेना है। अब इसमें से एक वायर को कार्बन के साथ कुछ इस तरीके से अटैच कर देना है और साथ ही साथ एक इस तरह का स्क्रू होल्डर ले लेना है जो इजीली किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर मिल जाएगा। अब दोनों स्क्रूज को कुछ इस तरीके से होल्डर में लगाने के बाद हमें पेंसिल के ऊपर वाले हिस्से पर कुछ इस तरीके से लगा देना है। अब स्क्रू को टाइटली कसकर एक इस तरह की टेप ले लेनी है और कुछ इस तरीके से पेंसिल के ऊपर लपेट कर एक इस तरह का कॉपर का टुकड़ा लेकर इसके ऊपर लगाकर टाइटली कस देना है और फाइनली अपनी डाटा केबल को एडाप्टर के साथ अटैच कर देना है और यहाँ पर आपकी सोल्डरिंग मशीन बनकर तैयार है।